हाँ बेशक ये करें। मैं आपको एक घुटनों के बारे में एक अच्छी अवेयरनेस देना चाहता हूँ। इसको सुनिएगा कि घुटने हमारे हर्ट क्यों होते हैं, वजह क्या है इसकी। ठीक है, हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू योगा विद सईद नवाज अंडर द प्लेटफॉर्म ऑफ TWC पाकिस्तान। आज मौजूद हैं हम D3 वाबडा टाउन पार्क में। आज की जो वीडियो है आपके नीज के बारे में है, नी क्रैपिटस। अब नी क्रैपिटस क्या चीज़ है? नी क्रैपिटस जो है आपके घुटनों से, कभी सुना आपने घुटनों से ग्राइंडिंग साउंड, पॉपिंग साउंड्स, या जिसको बोलते हैं नी में पटाखों की आवाज़ आती है। इसकी रीज़न क्या है? आया ये पटाखे आपके लिए ठीक हैं घुटनों के लिए, या आपके घुटनों को हर्ट करते हैं? ठीक है, तो जो पहली रीज़न इसकी है, इसकी 3 रीज़न है। मेन जो 3 रीज़न है उसके मैं बारे में बात करूँगा। 3 रीज़न जो हैं, अगर आपका ये जो फीमर और टिबिया बोन, ये आपका जॉइंट स्पेस कम हो जाए, कम होने की वजह क्या है कि आपका मेनिस्कस वो टीयर हो जाए, कार्टिलेज डैमेज हो जाए और हड्डियाँ करीब आ जाती हैं और ये आपस में फ्रिक्ट करती हैं। ठीक है, इसकी आवाज़ आती है, बाकायदा चिड़ की आवाज़ आती है, वहाँ पे जो है बहुत पेनफुल सूरत हाल हो जाती है। एक वजह तो ये है। दूसरी वजह इसकी जो है वो आपका जो चपनी है, जिसको हम पटेला बोलते हैं, ये इसकी जब हम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं या लेग को ऐसे ओपन एंड क्लोज़ करते हैं तो इसमें आपका जो पटेला है ये ऐसे एक ग्रूव में जो है ना ग्लाइड करता है, आगे और पीछे, आगे की तरफ और पीछे की तरफ। ये जब हम लेग खोलते हैं या सीढ़ियाँ चढ़ते हैं या जैसे भी हम आगे की तरफ चढ़े, इसकी ग्रूविंग होती है। ठीक है, जब हमारा पेटेलो-फीमोरल सिंड्रोम, जिसको कॉन्ट्रामलेशिया पटेला भी बोलते हैं, जब इसकी ग्लाइडिंग ख़राब होती है, कैसे ख़राब होती है? जो ये अपने ग्रूव में जो है ना, जब ये ग्लाइड नहीं करता, जब कभी वो लेफ़्ट साइड की तरफ करता है, कभी वो राइट साइड की तरफ करता है, जब इसकी ग्लाइडिंग ख़राब होती है तब जो है ना आपके घुटनों से आवाज़ आती है। ठीक है, वो आपका नी हर्ट करता है। तो ये ज़्यादातर यंग अडल्ट को ये होती है, जिनकी 30 साल 34 साल 30 से ऊपर साल एज है, और ये जो लोग ज़्यादा साइकिलिंग करते हैं उनको ये प्रॉब्लम आती है, या आपके जो 50 ईयर से अबव हैं लोग, उनका एज रिलेटेड डीजनरेशन की वजह से ये भी चीज़ होती है। और जो तीसरी इसकी काज है, तीसरी काज ये है कि जब आपके जो लिगामेंट है जब वीक हो जाते हैं, आपका बॉडी का वेट जब नी के ऊपर पड़ता है, तो उसमें क्या है, बाद दफ़ा ची की आवाज़ आती है। जैसे कब दरवाज़ा खोलते हैं ना, ची की आवाज़ आती है ना, तो जैसे उसमें कुछ चीज़ फंस रही है। ये फैक्ट भी इसका आता है। इसी वजह से ये आपका जो है ना नी जो है पॉपिंग साउंड आती हैं या आपके पटाखे बजते हैं, ये है। अगर आप भी इन चीज़ों से मतलब कि आपको भी ये फीलिंग्स हैं, तो इसके लिए कुछ एक्सरसाइजेज हैं। एक्सरसाइजेज करने से पहले मैं एक बात और आपको क्लियर कर दूं कि बाज़ दफ़ा हमारा जो नी है खुलता है, जैसे ये देखें ना, आगे की तरफ फोल्ड हुआ खुला है, ये हमारा ये इसके अंदर लुब्रिकेशन करता है नी को, सिनोमियल फ्लूइड। अगर वो खुलता है तो वो क्या कहते हैं, नाइट्रो ऑक्साइड के एक बबल से बनते हैं। वो जब अपना नी वापस जाता है तो उसका जो है ना बबल, जो उसके ऊपर प्रेसिंग आती है तो वो फटता है। अब सवाल ये है कि ये जो आपका नी है, ये जो आपके पटाखे की आवाज़ें आती हैं, अगर तो आपको ये पटाखे पेनफुल में हैं, या अगर इन पटाखों की वजह से, क्रैपिटस की वजह से नी आपके अराउंड आपके स्वेलिंग हो रही है, या इन्फ्लेमेशन जिसको बोलते हैं, या रेडनेस है, पेन में है, तो फिर आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत है, फिर आपको इसके इलाज की ज़रूरत है। अगर ये चीज़ें नहीं हैं, बाज़ दफ़ा वैसे आपको कभी कभार घुटनों में से खड़े होते नीचे आवाज़ आती है, उसमें पेन फ्री है आपके घुटनों की आवाज़, तो फिर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये एक मैंने बताया कि नाइट्रो ऑक्साइड के जो है ना बबल बनते हैं तो वो फटता है। ठीक है, अगर पेन में नहीं है तो इसमें फ़िक्र वाली बात नहीं है। अब मसला ये है कि अब ये अगर नी क्रैपिटस किसी को हो गया, इनमें से कोई सिम्टम्स आ गए हैं, उसकी 6 मसल्स की एक्सरसाइज है, वो जो है ना आप करेंगे तो इंशाल्लाह नी आपका स्ट्रेंथन हो जाएगा। एक्सरसाइज नी की जो 6 इसकी हैं वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो तब तक इंशाल्लाह ताला मुझे इजाज़त दीजिएगा। मेरी अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल जाए। ओके, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।